welcome back to my channel. So today we are the group of 11 people and we are reaching towards Kolad river rafting. See you soon. Hey hey chalo na. How's the Josh? Hi sir! मजा नहीं आया? How's the Josh? Hi sir! बिखरी जहां से गम का मौसम गया. कैसा लग रहा है सुमित? बहुत बढ़िया. हम यहाँ खुश हैं इन वादियों में आके. वादियों में आके नेचर्स लैब वी कैन से. रियली गुड. विवेक आप बताइए. Awesome. अरमान बहुत बढ़िया. अरमान जागे? बहुत जग गया. जाए वही दिल कहे जहां. Baby baby baby. हम धड़कने दिल जैसे धड़कने दो. क्यों है कोई आग नबी शोला जो भड़कने भड़कने दो. Hey hey चलो ना. Okay, stop and get down, guys. Get down. नए नए गीत खेल ऐसा क्यों तो चलो एक बार हाई फाई करते हैं. चलो बोला हिप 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 हिप. 3 स्टार्ट जंप. चलो उनको पकड़ो डर रहे हो. तो क्या वीडियो स्टार्ट है. खुली हवा हो खुला समा जाके हो जब खड़े नहीं रह पा रहे बस. अपने पैरों का इस्तेमाल नहीं हो पा रहा. खड़े हो जाओ. ये खड़े हो गए. How is your rafting experience? One word. Wonderful. How was rafting experience? I'm asking. It's really good. I got to experience it. I have done that before, but to relieve that, it's really awesome. You don't have words, I think. Yeah.